Yes. This is the concept of one. And again, are you there? Yes, please. Yes. Beta, are you there? Yes, sir. Yes. This is the next slide. Again, he's talk about intellectual principle. Now, what this intellectual principle is, because he is talking about certain ideas he combined together from Platonism. It is the first manifestation of beauty. It is real being. It is real being. It is the first manifestation of beauty. It is real being and true wisdom. Beauty found in art comes from intellectual beauty. Now, what this intellectual beauty is, basically intellectual beauty is wisdom. You can call it muse, M-U-S-E. In Milton on his blindness, because Milton has become blind, but he requests God that he should have his muse. So it means that there should be intuition from God, there should be muse from God, there should be wisdom from God, and he will be blessed, and then he will be able to write poetry, something that great, and he thinks that in this way he will serve the God. Basically, he connects that muse, that intuition with the muse on, you see that Moses, Hazrat Musa al-Islam on that mount. Basically, that was muse when God spoke to Moses. God spoke to Hazrat Musa al-Islam. So Milton basically requests the same wisdom, the same muse. So intellectual principle, what intellectual principle does? Basically, intellectual principle helps artists to create work of an art. Now, Allah is the best artist of this universe because Allah is creator and artist is also creator. Now, you can say that the same thing happening with the mysticism as they have got the union with the God. And whenever you want anything, you request God and there is a union and communion with the God as well, if you go find, if you think. Beauty found in art comes from intellectual beauty. Now, intellectual beauty is something wisdom, something muse, something intuition. आप उसको बोल सकते हैं इल्हाम होता है जो है खुदा की तरफ से जैसे शाब्दती भिटाई बोलते हैं कि माय बेसिकली पोइट्री एंड पोयम इज द विजडम ऑफ गॉड इज द एप्रिशिएशन ऑफ गॉड द एप्रिशिएशन ऑफ होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम देयरफॉर ही सेज बैतम भायो जेदियूं आयतूं आहिन. Now you can say that when he say awwal allah ala alam jo dhani qadir panje qudrat si qaim aaye qadeem wali wahid wahdahu raziq rab rahim, basically these you see that concept and ideas are very much interpretation of verses of holy quran ke jab aap allah ki tareef karte hain allah ko ek mante hain या किसी भी आयत की आप अपने नज़म में तशरीह करते हैं तो बेसिकली वो रिफ्लेक्शन होता है क्योंकि शाब्दती भिटाई का जो महबूब है या तो खुदा है खुदा को उसने जो है महबूब अपना बनाया है या उसके जो रसूल हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो उसके महबूब हैं तो बेसिकली
जो शाह लतीफ अपने आप को खुदा के साथ और अपने उसके महबूब के साथ जो है वो जो कनेक्ट कर रहा है, आप वो इंटरप्रेट करेंगे, इज बिकॉज ऑफ दैट विजडम, इट इज बिकॉज ऑफ दैट इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल. सोल इज द फ्रेगमेंट ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल. जो हमारा सोल है, नॉट बॉडी, जो हमारा सोल है बेसिकली इट इज द फ्रेगमेंट ऑफ, इट इज एक्सटेंशन ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल. Now, in what this intellectual principle is, intellectual principle is intuition. And intellectual principle is connected, interlinked with the divine. And what divine is? Divine is one. Divine is God. The creation of art comes from intellectual principle. Now, artists basically, with the help of that wisdom, with the help of that intuition, he creates something. So, artist basically is a creator, and God is the supreme creator of this world. As you inna Allah jamilun wa yuhibbul jamal. So God, what God says in Holy Quran? God says He has created earth and heaven and shapes man in a beautiful fairness of the shape. Or God claims that He is an artist because He shapes man in a beautiful shape. In a fairness manner, and he has created this universe. How he has created the universe? He has created in this universe in 6 days. So God is artist. God is supreme. God has got supreme wisdom. You can say that he is above all and he is everything. He has got intellectual principle, and that basically science is also based on intellectual principle. Intellectual beauty, the muse, intuition, wisdom of highest degree. So artists, they basically, when they create, they have got this supreme thing. Or he talks about soul. Yes, 1 minute. He talks about soul. Now, soul is fragment of intellectual beauty. Now, what he says about intellectual principle, the manifestation of beauty. Again, he says that is a part of intellectual beauty. Now, you can say that something that is one, God, when there's the concept of God, God is divine, soul, intellectual beauty, creation, all these things just combined together, something that is divine, something that is beautiful. The soul which is infatuated with the matter is ugly and curse of or evil. Now what happens? Now he's saying that soul cannot be mixed with matter. So soul cannot be mixed with matter. Now soul is above the matter. Now our body is matter. Soul is above the matter. Why? Because of this soul we are supreme. Because of the soul we are supreme. The soul is should not be mixed with the matter. Soul is beautiful, divine and supreme. It is pure, divine and senses beauty. Now Plotinus basically thinks that because of this soul we comprehend beauty, we understand beauty, we enjoy it. And we have got what this peace of mind, solitude, balanced life, what this is, basically this is also a part of beauty. So soul is very important. When soul is alive, when you have got good soul, you are a good person. So what is the relation between the art and the creator? Art and the artist, basically, artist is the creator of an art. Art is the manifestation of intellectual beauty. Again, you see that from where this intellectual beauty comes? Intellectual beauty comes from intellectual principle. From where this intellectual principle comes? Intellectual principle comes from divine. From where the divine comes? Divine comes from one. From where the oneness of the concept of oneness is? Oneness is God. So,
all these ideas are interdependent and interconnected with each other. Plato says art is an imitation of an ideal world. Now, what this ideal world is, in Platonism, what this ideal world is, basically ideal world is where the abstract objects and abstract ideas occur. This is an ideal world. So it is superior because it imitates something here and there. This is the concept of Plotinus. Now he is saying that artist basically the superior because he copies something here and there. Now something here and there in the sense that something that is present in the nature, something that is available in the nature. So he takes it and then with the help of his creation power, he creates something, he shapes something new. So the work of an artist is like the work of God, because God is creator, artist is also creator. God creates something that is unique and supreme, and artist also tries to shape something that is new, something that is innovative. So artist is the creator. Artist brings wisdom of God closer to our senses, because he has the concept of God, as Devta, basically the same concept, but you see the interpretations are different. So artist is whatever he is doing like God, because he creates something, God is also created. We are the creation of a beautiful God. He is of the opinion that we are the creation of beautiful God. Art's beauty comes from idea. Now what happens, Plato thinks that the artist basically, they are copying something that is ideal, something that is great. So they are not creator, so, according to Plato. But Plotinus thinks that artists are creator. Art's beauty comes from an idea, form. Idea means form. Through the process of creation, which comes from wisdom. So wisdom is from muse, from intuition, from God. So he's talking about, this is the final place, the process of creation. What should be the process of creation? Artist takes material from nature and shapes into a newness. Artists have an intuitive force. Now he has got intellectual principle, he has got wisdom, he has got divine power, and because of that, he creates something new. Acha, what is the process then? In the first stage of creation, the artist invades the subject as a glorified self-image. Zahir hai, artist ke zehn ke andar, ya artist ke perception, ya senses ke andar, ko idea aa jata hai ki ye cheez maine karni hai. Dekhen, agar aap छोटा सा एग्जाम्पल ले लें, छोटी सी एग्जाम्पल ले लें, आप जो है क्लास में बैठे हुए एक लड़का जो है वो किसी का इमेज बनाता है, लेक्चर के दौरान किसी का इमेज बनाता है, बेसिकली वो लड़का भी आर्टिस्ट है, क्योंकि उसके जहन में जो है कोई आइडिया अकर कर रहा है और वो इमेज बनाने की कोशिश करता है, या जो इमेज वो बनाता है बेसिकली वो इमेज क्या है, उसका सेल्फ है, उसका सेल्फ है बेसिकली इन द फर्स्ट प्लेस में. अच्छा, फिर उसके बाद वो कहता है कि यार ये मैंने इमेज तो बना लिया, अभी घर पे जाके इसको कलर करूंगा, किसी से आइडिया लूंगा और बोलूंगा कि यार ये तो इसको जो है थोड़ा शेप दूंगा, इसको थोड़ा चेंज करूंगा और इसको एक परफेक्ट चीज बना दूंगा, या इसको परफेक्ट एक जो है वो मैं बना के जो है फिर लोगों को दिखाऊंगा या कहाँ पे डिस्प्ले करूंगा. अब वहां पे उसने स्केच बना लिया और उसके बाद उसको आइडियाज आते जा रहे हैं, आते जा रहे हैं, आते जा रहे हैं. तो वो जो है, वो जो चीज है, वो जो स्क्रिप्चर है या जो भी है, जो स्केच है, अगर वो परफेक्ट बन जाती है, अच्छी बन जाती है और दूसरों को पसंद आ जाती है, बेसिकली जो नेक्स्ट स्टेज पे जो है जो कि उसको प्रोसेस करेगा, तो वो बेसिकली ये कहता है कि डिवाइन होगा. फर्स्ट प्लेस में तो उसका अपना रिफ्लेक्शन होगा, अपने अंदर का रिफ्लेक्शन होगा, लेकिन सेकंड फेज में जब वो कंप्लीट बन जाएगा तो वो बेसिकली जो है वो
something divine hoga, something final stage. So he is saying that in the first stage of creation, the artist invades the subject as a glorified self-image, and in the final stage, the self fades out. Self jo hai wo chala jata hai, or the subject becomes completely identified with the divine. So there are certain stages of creation, but these, you can say, he thinks that there are two stages of the creation. Can we wait for a few minutes? Okay. Okay, so artist is beautiful, so therefore he creates something beautiful. Beauty exists in every person. So beauty exists in every person. How? We ourselves possess beauty when we are true to ourselves. Jab insaan imandar hota hai, sincere hota hai, natural hota hai, वो बेसिकली बहुत ज्यादा ब्यूटीफुल होता है. जब बनावटी होता है, आर्टिफिशियल होता है, झूठ बोलता है, फिलर्ट करता है, फेक होता है, तो उस वक्त अगली होता है. ठीक है, तो जो है जब हम ट्रू टू आवरसेल्फ होंगे, हम जिस तरह होंगे अपनी जिंदगी में, इस तरह दूसरों को दिखाएंगे, या जो है दूसरों को बताएंगे कि भाई हम हैं. अगर गरीब हैं तो गरीब हैं, अमीर हैं तो अमीर, एक एक चीज. जब हम लोग सिंसियर होंगे तो वो ब्यूटीफुल होंगे. हम लोग जब फेक होंगे, जो है फ्लर्ट करेंगे, हम झूठ बोलेंगे, तो हम लोग अगली होंगे. द आर्टिस्ट, बेसिकली आर्टिस्ट जो होता है वो खूबसूरत होता है अंदर से, इसीलिए जो है वो खूबसूरत चीजें जो प्रोड्यूस करता है. आर्टिस्ट इज द मोस्ट ब्यूटीफुल एज ही शी इज इन हार्मनी विद डिवाइन. ही हैज गॉट इंट्यूशन एंड इन रिदम विद द इंटेलेक्चुअल ब्यूटी. वो इंटेलेक्चुअल ब्यूटी के रिदम में होता है, इसीलिए समथिंग क्रिएट करता है. उसके अंदर जो है इल्हाम होता है, इंट्यूशन होता है, इसीलिए वो चीजों को क्रिएट. देखें, हम लोग भी जो है खूबसूरती को देखते हैं, चांद को देखते हैं, सितारों को देखते हैं, खूबसूरत बच्चों को देखते हैं, और हम फूलों को देखते हैं, हम भी देखते हैं. लेकिन जो है अगर परवीन शाकिर देखती है, या शेले देखता है, या कीट्स देखता है, तो वो उस फूल की खूबसूरती को इस तरह जो है डिफाइन करता है, इस तरह बयान करता है कि उसकी जो फीलिंग्स हैं वो रीडर के फीलिंग्स से कंबाइन होके, जो पोएट को इंजॉयमेंट मिल रही है वो रीडर को भी इंजॉयमेंट मिल रही होती है. एंड इट इज बिकॉज ऑफ दैट क्रिएटिव पावर, इट इज बिकॉज ऑफ दैट इंट्यूशन द पोएट कैन क्रिएट. इसीलिए कीट्स कहता है, थिंक ऑफ ब्यूटी इज जॉय फॉर एवर, या ब्यूटी इज ट्रुथ, ट्रुथ ब्यूटी. इसीलिए जो है वो परवीन शाकिर कहती है कि वो तो खुशबू है हवाओं में बिखर जाएगा, मसला फूल का है, फूल किधर जाएगा. बेसिकली यही सेंसेशन, यही फीलिंग हमारे अंदर भी है, मौजूद है, लेकिन हमारे अंदर इंट्यूशन या क्रिएटिविटी नहीं है कि हम लोग उसको डिफाइन या इंटरप्रेट कर सकें. Please, any question? Your questions are welcome. Yes. Should I go to the first slide? Yes, sir. From first slide, we start. This is philosopher. This is the second slide. That is the difference between Platonism and Neoplatonism. Yes. Someone was asking me question from that slide. Yes, sir.
I asked that Plato objected against that theory in empirism. Beta, I speak loudly, na? Sir, Plato objected against empiricism. Basically, empiricist, because Plato comes in the first place. So Plato was a Greek philosopher. So he thought that there were abstract things and abstract ideas before the creation, before the birth. Empiricist, basically, John Locke. John Locke is a British philosopher. He's the father of empiricism. He thinks that he believes in tabula rasa. Now he thinks that man is born with an empty mind. There's a blank slate. Blank insan ka jo mind hai, wo blank slate ki tarah hota hai. Or whatever man learns, he learns through senses, perception, and experience. Insan apne experience se, perception se, senses se sikhta hai. लेकिन प्लेटो कहता है कि इंसान जो है इनेट आइडियाज लेके आता है. कुछ आइडियाज उसके माइंड के अंदर होते हैं, ब्लैंक स्लेट नहीं होता. तो इम्प्रेसिस्ट जो है उनका ये कॉन्सेप्ट है, इंसान अपने परसेप्शन से, सेंसेस से और एक्सपीरियंस से सीखता है. जी जी बेटा, एनी अदर क्वेश्चन? हैव यू अंडरस्टूड व्हाट इज डिफरेंस बिटवीन प्लेटोनिज्म एंड न्यू प्लेटोनिज्म? जी जी बेटा, हैव यू अंडरस्टूड दिस? आर यू देयर? यस सर. जी बेटा, दिस इज द सेकेंड स्लाइड एंड दिस इज द थर्ड वन. This is a background of Plotinus theory. This is the concepts, the discussion of certain debate of certain concepts in Neoplatonism. The beauty ka concept kya hai uske paas, aur ugliness ka concept. Sir, please. Ji beta. Explain background again. Yes. Acha. बैकग्राउंड जो मैंने बताया है, वो बैकग्राउंड मैंने बताया कि प्लोटिनस थ्योरी का बैकग्राउंड क्या है. बेसिकली द थ्योरी ऑफ प्लोटिनस इज न्यू प्लेटोनिज्म. न्यू प्लेटोनिज्म जो है इज नॉट समथिंग न्यू, बट इट इज इनोवेशन. इट इज इनोवेटिव. इनोवेटिव इन द सेंस दैट उसने जो है प्लेटोनिज्म को पढ़ाया है, प्लेटो से काफी इंस्पायर्ड था, उसने प्लेटो के आइडियाज लिए और अपने आइडियाज उसमें शामिल किए और उसने मिक्स किए और कंबाइन किए. बेसिकली है क्या चीज ये जो न्यू प्लेटोनिज्म है, जो प्लोटिनस बता रहा है? इट इज कॉम्बिनेशन ऑफ रीजन, स्पिरिचुअलिटी, मिस्टिसिज्म, फिलोसॉफी, कंटेम्पलेशन, एक्शन. हम लोग कोई भी एक्शन करते हैं तो पहले हम लोग उसको कंटेम्पलेट करते हैं. हमारे जहन के अंदर एक आइडिया आ रहा है. जैसे मैंने बच्चे का एग्जाम्पल दिया कि उसके जहन के अंदर एक इमेज आ गया कि वो स्केच बनाए. ज्यादातर जो है वो लड़के जो है वो लड़कियों का स्केच बनाते रहते हैं और अपना टाइम वेस्ट करते हैं. तो उसके जो जहन में एक इमेज आया और जो स्केच बनाए, जो स्केच बना है वो एक्शन है. जो उसके जहन के अंदर आइडिया आया है वो बेसिकली कंटेम्पलेशन है. इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड रियलिटी, व्हाई शुड वी अंडरस्टैंड ऑल दीज थिंग्स? कि हमने रियलिटी को समझना है, हकीकत को समझना है. अब वो हकीकत क्या है? एब्सोल्यूट रियलिटी हकीकत. जैसे हमारा मजहब कहता है खुदा एक है, ये एब्सोल्यूट ट्रुथ है, एब्सोल्यूट रियलिटी है. लेकिन उसके बावजूद भी हमने अपने एक्सपीरियंस के थ्रू, अपने परसेप्शन के थ्रू, अपने नॉलेज के थ्रू जो है खुदा के इस जो है कॉन्सेप्ट को समझना है कि खुदा जो है कुन से फयकून कैसे बनाता है. और जाहिर है खुदा ही इंसान को जो है वो नॉलेज देता है. तो ऑल दीज थिंग्स मर्ज टुगेदर इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड द एब्सोल्यूट रियलिटी. ये बेसिकली जो न्यू प्लेटोनिज्म है या प्लेटोनिज्म है, बेसिकली इट इज वेरी क्लोज टू मिस्टिसिज्म.
अब मिस्टिसिज्म बेसिकली क्या है? मिस्टिसिज्म और मिस्टिक, मिस्टिसिज्म मींस यूनियन विद एब्सोल्यूट गॉड, खुदा के साथ आप यूनियन। जिंदगी का मकसद ये है कि आप खुदा को अपने दिल के अंदर रियलाइज करें, आप अपने जिंदगी का मकसद जानें। और आपकी जिंदगी का मकसद क्या है? टू हैव यूनियन विद गॉड, कि खुदा के साथ आपका ताल्लुक बन जाए, खुदा के साथ आप कनेक्ट हो जाएं। ठीक है, खुदा के साथ जब आप कनेक्ट होंगे तो आप अपनी जिंदगी का पर्पस जो है वो आप पा लेंगे, अपनी जिंदगी का पर्पस जो है। ठीक है, नॉलेज क्या है? नॉलेज अटेन्स थ्रू कंटेम्पलेशन एंड सेल्फ सरेंडर, कि आप अपने खुदी को जो है खुदा के तरफ सौंप दें, खुदा के पास रखें उसको। आपकी खुदी, आपकी ईगो, आप कुछ भी नहीं है, बस जो भी है खुदा है। तो ये बेसिकली मिस्टिसिज्म का कॉन्सेप्ट है। तो आप ये बोल सकते हैं कि प्लॉटिनस वाज मिस्टिक, ही लर्नड प्लेटोस फिलॉसफी एंड ट्राइड टू अचीव सेल्फ अवेयरनेस। बेसिकली सेल्फ अवेयरनेस क्या है? सेल्फ अवेयरनेस जो है, रूमी ने भी यही सेल्फ अवेयरनेस की बात की है, गजाली ने भी यही सेल्फ अवेयरनेस की बात की है, शाह अब्दुल्लती भिटाई ने भी यही बात की है, और बाबा बुल्ले शाह ने भी जो है यही बात की है। तो ये बेसिकली है क्या सेल्फ अवेयरनेस? जो है जब आपको पता चल जाए इस कायनात का मकसद क्या है, व्हाट इज द विजडम बिहाइंड क्रिएशन ऑफ दिस यूनिवर्स, व्हाट इज द विजडम बिहाइंड क्रिएशन ऑफ दिस ब्यूटिफुल यूनिवर्स एंड क्रिएशन ऑफ गॉड, कि आपको पता चल जाए कि क्या है क्या नहीं है। ठीक है, तो जब आपको पता चल जाएगा तो आपके अंदर इनलाइटनमेंट आएगी। ठीक है, आपके अंदर इनलाइटनमेंट आएगी आपके अंदर। तो हिज आइडियाज इन्फ्लुएंस्ड क्रिश्चियन थियोलॉजी, क्रिश्चियन थियोलॉजी या क्रिश्चियन रिलीजन जो है उसने काफी जो है इन्फ्लुएंस किया था उसके आइडियाज ने, प्लॉटिनस के आइडियाज। जैसे बहुत सारे मिस्टिक्स या सूफी ने जो है हमारे लोगों के आइडियाज को जो है वो इन्फ्लुएंस किया। जी बेटा, हैव यू अंडरस्टूड? यस सर, थैंक यू। जी बेटा, हम लोग आगे चलें। यस सर। ये कॉन्सेप्ट ऑफ ब्यूटी देता है, कॉन्सेप्ट ऑफ अग्लीनेस देता है, कॉन्सेप्ट ऑफ इविल देता है। ये जो है इसने डिस्कस किया पहला पॉइंट, जो द फर्स्ट पॉइंट कॉन्सेप्ट ऑफ वन। The concept of one is basically supreme. The concept of God, ये कहता है कि जो भी अच्छी चीजें हैं इस दुनिया के अंदर, आर्ट बहुत अच्छी चीज है, ब्यूटी बहुत अच्छी चीज है, गुड हेल्थ बहुत अच्छी चीज है, लाइट बहुत अच्छी चीज है, और वो ये सारी चीजें वन से जो है को रिलेट करती हैं, वन के बिल्कुल जो है वो करीब है। दे आर वेरी closer to one, all good things are supreme and they are closer to one. और one क्या है? वो God है, जैसे हमारे मजहब के अंदर जो है अल्लाह है। अच्छा, फिर ये जो है he's talking about one, then he's talking about intellectual principle. Basically intellectual principle जो है, जैसे science जो है हमें cause and effect रिलेशनशिप जो है वो समझाती है हमें, कॉज एंड इफेक्ट रिलेशन। तो इट इज आल्सो बेस्ड ऑन प्रिंसिपल, बट हेयर इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल जो है बेसिकली। अच्छा, मिस्टिक्स जो होते हैं बेसिकली दे आर वर्शिपर ऑफ ब्यूटी, वो हुसन को पसंद करते हैं, दे आर वर्शिपिंग ब्यूटी एंड दे आर वर्शिपर ऑफ ब्यूटी। तो इट इज द बेस्ट मैनिफेस्ट, फर्स्ट मैनिफेस्टेशन ऑफ ब्यूटी, इट इज रियल बींग एंड ट्रू विजडम। Beauty found in art comes from intellectual beauty. Basically, intellectual beauty जो है वो wisdom है जो खुदा जो है artist को अता फरमाते हैं, जिससे वो जो है create करता है चीज़ों को। क्योंकि artist का जो soul होता है वो खूबसूरत होता है, और जाहिर है ये basically mind क्या है, ये soul ही तो है, और इसके अंदर जो है वो ideas जो है वो occur करते हैं, और फिर artist जो है वो उन ideas को जो है shape के में जो है वो लाता है। He is talking about soul. Soul की ये बात कर रहा है जो है वो, there is something divine. ठीक है, तो ये intellectual principle की बात कर रहा है।
ये वन की बात कर रहा है और यस एनी क्वेश्चन फ्रॉम दिस स्लाइड और फ्रॉम दिस स्लाइड और फ्रॉम दिस स्लाइड यस बेटा सर इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल वाली स्लाइड लेके आए जी basically intellectual principle is the wisdom it is intuition it is wisdom ye ilham hota hai jo news hota hai jo ki nazil hota hai aur jo ki as a gift ke form mein ek blessing ke form mein theek hai intellectual principle jab hame intellectual principle ka pata chal jayega to hame jo hai wo wisdom ka basically jahan tak main this is my personal idea it is my personal idea when you from how you will be wise person in this world the mera idea hai god has bestowed upon you the five senses jo five senses hain unka agar aap acche tarike se istemal karenge theek hai sense of hearing sense of observation sense of eyesight sense of touch ठीक है जो अगर आप इन फाइव सेंसेस को सेंस ऑफ स्मेल इनको इस्तेमाल करते रहेंगे बहुत अच्छे तरीके से करते रहेंगे तो सिक्स्थ सेंस बेसिकली आपका स्ट्रांग होगा इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल इज अ सिक्स्थ सेंस इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल इज अ विजडम ठीक है कि अगर इसीलिए तो मैंने आपको एग्जाम्पल दी जस्ट आई हैव गिवन यू द एग्जाम्पल ऑफ मिल्टन मिल्टन खुदा से रिक्वेस्ट कर रहा है कि उसको जो है वो म्यूज अता करे जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को जो है वो अता किए थे कौन सा म्यूज था वो जो है वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो है अपनी वाइफ के साथ जा रहे थे तो उन्होंने लाइट देखी और उसने अपनी वाइफ को बोला कि मैं जो है वो यहाँ पे आग जल रही है तो मैं आग लेके आऊंगा एंड व्हेन ही वेंट ओवर देयर एंड यू कैन सी गॉड स्पोक टू हिम एंड डिक्लेयर्ड बिफोर हिम दैट ही वाज हिज chosen prophet so sir muse mean muse ka matlab ilham intuition revelation nazil hona koi cheez jo hai wo theek hai wisdom ye intuition jo hai wahi wisdom hai wahi muse hai wahi jo hai wo aap aise mein light hai aap isko light bol sakte hain revelation bol sakte hain wisdom bol sakte hain intuition bol sakte hain muse bol sakte hain theek hai acha to the people who have got intellectual principle basically intellectual principle is divine and it is wisdom the people the chosen people the selected people have got that wisdom and from where this wisdom comes the wisdom comes from intellectual principle from where the intellectual principle comes intellectual principle kya karti hai intellectual principle beauty ko pehchanti hai ठीक है जैसे मैंने आपको बताया एस्थेटिक के अंदर जो है वो ब्यूटी का जो कॉन्सेप्ट है वो एस्थेटिक के अंदर भी है ब्यूटी का कॉन्सेप्ट आप ब्यूटी को कैसे एंजॉय करेंगे लेकिन जो है आपके अंदर जब क्रिएशन पावर जो है आपके अंदर जो है वो अगर है यू बिकम आर्टिस्ट कि आप आर्टिस्ट बन जाते यस सर कैन वी कॉल इट सेंस ऑफ रीजनिंग टू यस जब आपको देखें जब आपको पता चल जाए ना आपको आपको पता होगा कि कुछ लोगों को पता चल जाता है कि उनके साथ बुरा होने वाला है ऐसा है ना यस सर जी यस सर बेसिकली उनको क्यों पता चल जाता है क्योंकि उसका उनका सिक्स्थ सेंस बड़ा स्ट्रांग होता है और उनको पता चल जाता है कि उसके साथ कुछ बुरा होने वाला है या होने जाएगा उनको सेंस वो सेंस कर लेते हैं उनकी सिक्स्थ सेंस जो है वो स्ट्रांग होती है एंड कैसे स्ट्रांग बन जाती है वो बेसिकली एक्सपीरियंस से नॉलेज से परसेप्शन से और पास्ट के नॉलेज को जो है दे कीप इन व्यू द नॉलेज ऑफ पास्ट एंड दे कम टू नो दैट समथिंग इज गोइंग टू हैपन सर आपने फर्स्ट मेरे क्वेश्चन का आंसर दिया था सर नेट चला गया था मेरा जी कौन सा क्वेश्चन बेटा सर जी मैंने पूछा था कि प्लेटो ने ऑब्जेक्ट किया था इस बात पे कि माइंड इज अ ब्लैंक स्टेट प्लेटो नहीं बेटा मैंने कहा था कि प्लेटो कह रहा था प्लेटो बेसिकली कहता है कि बिफोर क्रिएशन ऑफ दिस यूनिवर्स और बिफोर क्रिएशन ऑफ दिस वर्ल्ड
कुछ एब्स्ट्रैक्ट ऑब्जेक्ट्स होते हैं या इननेट आइडियाज होते हैं जो जो इंसान वहां से लेके आता है। जैसे हमारे यहाँ इस्लाम के अंदर कॉन्सेप्ट है ना कि भाई वहां पे रूह जो है वो सारे जमा हो गए, ठीक है ना, कि उनसे पूछा गया था, उनसे पूछा गया था कि आपको खुदा कौन है, उनसे पूछा गया था ना, ये जो हमारे अंदर जो है वो जो कॉन्सेप्ट है, बेसिकली वी आर नॉट अवेयर ऑफ दैट, कि हमें तो पता नहीं, हमारे परसेप्शन को, हमारे एक्सपीरियंस को पता नहीं है, लेकिन हम लोग इस पे बिलीव करते हैं क्योंकि हम लोग कहते हैं खुदा हमारा क्रिएटर है, क्योंकि हमारा फेथ है। प्लेटो कहते हैं कि इंसान जो है, इंसान आइडियाज, देखें आप, इंसान आइडियाज अनकॉन्शियसनेस से लेके आता है, वो अनकॉन्शियसनेस कहीं पे एग्जिस्ट कर रही है, ठीक है ना। मैं आपको बेसिकली अच्छा, वो कहीं पे एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज या इननेट आइडियाज एग्जिस्ट कर रहे हैं जो हम इस दुनिया में उनको लेकर आते हैं। आप ऐसे समझे कि हम हेवन में, हमें क्रिएट किया गया है तो थोड़ा बहुत हमें अकल दी गई है, हमारे जीन के अंदर थोड़ा बहुत अकल है कि हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं। लेकिन एम्प्रेसिस्ट कहते हैं कि नहीं, इंसान के पास कोई इनेट आइडिया नहीं है। इंसान जब पैदा होता है तो उसका माइंड ब्लैंक स्लेट की तरह होता है, और इंसान जो है इस दुनिया में परसेप्शन से, एक्सपीरियंस से नॉलेज को गेन करता है। आपको बात समझ में आ गई? तो Empiricists are basically against Platonism. सर ये थ्योरी बाद में आई थी ना empiricism की? जी जी जी, हाँ ये बिल्कुल बाद में आई थी, लेकिन देखें प्लेटो ने बहुत बड़ा ज्यादा इन्फ्लुएंस किया था, क्योंकि प्लेटो वाज अ ग्रीक फिलोसोफर जो है वो, उसने बहुत ज्यादा, क्योंकि ग्रीक ने जो है दुनिया में नॉलेज को बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस किया और बहुत ज्यादा वो जो है वो फोकस रहे हैं। जी, Have you understood my lecture? Yes. Yes, sir. कोई और question जो है वो? Sir, Plato क्या religious बंदा था? Basically Greek, हम लोग देखें पहले हमें जो मिलता है concept, Socrates, सुकरात का, क्योंकि Plato जो है वो शागिर्द था सुकरात का, ठीक है, सुकरात का शागिर्द था। सुकरात बुद्ध शिकन था। अब हम लोग कैसे कहेंगे कि हो सकता है कि ही माइट बी वन ऑफ द प्रॉफिट्स, हम लेकिन हम श्योरिटी के साथ तो नहीं कह सकते, क्योंकि सारे प्रॉफिट जो है बुद्ध शिकन है। प्लेटो, उसको सोक्रेटिस को इस बात की सजा मिली थी क्योंकि वो नौजवानों को बोलता था कि ये बुद्ध आपको कुछ नहीं दे सकते। योर रिलीजन इज बेसिकली इनसाइड यू। When you do something good, you feel satisfaction. When you do something wrong, you feel guilt. So your religion is inside of you. So these deities, these gods created by you, you have created these gods out of dust, and they are going to give you nothing. So फिर उसकी जो है, क्योंकि उनके जो उनका जो religion था, वो भूतों की पूजा करते थे, उनका religion था, फिर उसको सजा दी गई थी। और उसको सोक्रेटिस को बोला गया था, अच्छा जब सोक्रेटिस को जहर का प्याला दिया गया पीने के लिए, तो ये प्लेटो भी वहां पे मौजूद था, और प्लेटो भी उसके शागिर्द में से रोने वालों में से था। तो